राम राम दोस्तों। मैं घर आया हुआ था तो यहाँ आके मैं बीमार हो गया, फीवर हो गया, खांसी जुकाम हो गया। तो सोचा मैं कुंजल कर लेता हूँ, जिससे सब ठीक हो जाऊँगा। फिर याद आया कि चलो मैं वीडियो भी बना लूँ। तो ये गर्म पानी करना होता है, इसमें फिर नमक मिला के, गुनगुने पानी में नमक मिला के फिर उकड़ू बैठ के इस तरह से, ये दिख रहे हैं मेरे पैर, इस तरह से उकड़ू बैठ के पानी पीना होता है, ये जो गर्म किया था। फिर कुंजल कहते हैं हिंदी में अपने वोमिट करने को, नॉर्मल लैंग्वेज में। तो फिर वोमिट करनी होगी, जिससे क्या होगा, हमारा पेट बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अंदर जो मलकम जमा हुआ है, अंदर जो म्यूकस है, अंदर जो कफ है, वो सारा बाहर आ जाएगा। अब इन 2 उंगलियों से वोमिट ज़बरदस्ती करनी है। अपने साथ ये छोटा टॉवल जरूर रखें, ताकि वोमिट करने के बाद अपना कुल्ला करके मुंह को साफ कर दें। तो इस तरह से अपन ने किया। ये वाइट वाइट जो निकला ना अपना कफ, तो समझ लो वो अंदर से जो कफ जमा हुआ था काफ़ी टाइम से, तो वो ठंड लगने की वजह से वो बाहर की तरफ भागता है। खांसी जुकाम की वजह से, खांसी जुकाम के रास्ते वो बाहर निकलता है। ठीक है, तो वो अपन ने एक बार कुंजल की सहायता से सारा एक साथ बाहर निकाल दिया, तो हमारी जो खांसी जुकाम है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगी। आज तुरंत देखना, आज ही शाम तक मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा, या कल सुबह तक बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा। हाँ तो दोस्तों, अभी आप लोगों ने देखा कि मैंने कुंजल किया। कुंजल को वमन भी बोलते हैं। ये षट क्रियाओं का एक पार्ट है। ठीक है, 6 प्रकार की क्रियाएं होती हैं। उन्हीं में से एक ये है जो हमारे अंदर से साफ करता है बॉडी को। ठीक है, हमारे अंदर काफ़ी टाइम से जमा होता रहता है, कफ हो गया, अब जिसको बोलते हैं अपशिष्ट पदार्थ बोलते हैं, जो मल बोलते हैं, वो निकल नहीं पाता टाइम टू टाइम। उसके बाद ये जम कर बीमारियाँ पैदा करते हैं। ठीक है, अभी थोड़ी सी ठंड लगी तो ये कफ खांसी के थ्रू, जुकाम के थ्रू बाहर की तरफ बाहर निकल, तो हमने वमन के थ्रू इसको एक ही बार में बाहर निकाल दिया। ठीक है, और अब आप लोग देखना, अगर मैं एक बार और कर दूंगा तो बचा कुचा थोड़ा बहुत जो भी कफ है वो भी बाहर आ जाएगा, जिससे मेरा जो खांसी हो रखी थी, जुकाम हो रखा था, सर दुख रहा था, इसी वजह से फीवर भी आ रहा था, वो सारा एक ही बार में बिल्कुल ठीक, बिना किसी दवाई के, बिना किसी और ये एलोपैथी वगैरह, इंजेक्शन वगैरह, इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है। ये क्या होता है, एक बार हमारे जो ये सिम्टम्स होते हैं इनको बस दबा देते हैं, बाद में फिर ये उभर के आती है काफ़ी टाइम बाद, तो ये बहुत बड़ी बीमारी का रूप लेके आते हैं। फिर लाते रहो डॉक्टर। अभी ये थोड़ी क्या है ना, फास्ट प्रोसेस होती है, इसलिए उस टाइम पे मैं आपको अच्छे से नहीं बता पाया, इसलिए मैं अभी एक बार अच्छे से बता देता हूँ कि पहले हम पानी को गर्म करेंगे, पीने लायक गुनकर। ठीक है, तो आराम से पीस के, मुँह ना जले और कुछ नहीं। ठीक है, और उसके अंदर हम नमक मिलाएंगे हल्का सा, थोड़ा ज़्यादा, मतलब पानी वो कहते हैं खारा हो जाएगा। ठीक है, स्वादानुसार से ज़्यादा खारा। और उस पानी को जल्दी पिएंगे, जैसे आप लोगों ने देखा था मैंने कैसे पिया था, फटाफट। ठीक है, पंजों के ऊपर बैठेंगे। ठीक है, एडी को उठा लेंगे, बैठना उकड़ू ही है, जैसे मैंने आपको बैठ के दिखाया था, जैसे इंडियन सीट पे बैठते हैं अपन। ठीक है, मॉर्निंग में। ठीक है, उसी तरह बैठना, बट पंजों पे बैठना है। पंजों पे बैठ के पानी को जल्दी पीना है, निगलना है। फिर
पानी जितना ज़्यादा हो सके उतना पीना है, 3 लोटे 4 लोटे, ठीक है, 5 लोटे अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। फिर उसको अपन ये जो 2 उंगली होती है, इन 2 उंगलियों को मुंह के अंदर डालेंगे और मुंह के अंदर जो अपना पीछे वो क्या बोलते हैं, तातुआ कागला जो भी बोलते हैं, छोटी जीभ बोलते हैं वैसे वो, उसको टच करें, ठीक है, ऐसे ऐसे, ठीक है। उसको टच करेंगे तो अपने आप ही अंदर से बाहर आएगा, ठीक है। कई बार अपन देखते हैं ब्रश करते टाइम भी जीभ को जब साफ करते हैं तो वॉमिट अपने आप हो जाती है। उसी तरह से हम 2 उंगलियों से उसको टच करेंगे छोटी जीभ को, तो थोड़ा ज़बरदस्ती मतलब टच करेंगे, एक तो मतलब जानबूझ के आ रही है, एक अपने आप वॉमिट आ रही है, तो हम उसको टच करेंगे तो वो वॉमिट आएगी, ठीक है। मतलब थोड़ा एक बार कह सकते हैं कि जानबूझ के अपन को वॉमिट करनी है। और वैसे भी पानी इतना पी लेंगे तो वो ओवरफ्लो होएगा, अपने आप बाहर निकलने को भागेगा वो, ठीक है। अच्छा तो इसको करने के लिए हमें रात को थोड़ा हल्का खाना खाना है, ठीक है। सुबह उठ करके फ्रेश हो करके आराम से फिर ये वमन करना है, कुंजल क्रिया करनी है, ठीक है। तो आज की वीडियो यही थी। कृपया अपना प्यार दिखाते रहना, अभी इस चैनल को बहुत ज़रूरत है। अगर प्यार दिखाओगे तो इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस आती रहेंगी। धन्यवाद।